मतलब एक दिन अगर भगवान ने बोला आपको जो खाना है खा लो, वेट पुट ऑन नहीं करोगे, क्या खाओगे? प्लीज बोल दो भगवान, मुझे ये वरदान दे दो प्लीज। बोला होता तो मतलब तबाही मचा देती मतलब खत्म सब रेस्टोरेंट्स की घेर नहीं। मुझे बस इंडियन खाना दे दो, मैं खुश। राइस, मैं भर भर के राइस खाती हूँ, मेरे को मतलब दिल ही नहीं भरता, मैं जितनी भी राइस खिला दो ना मैं खा सकती हूँ। वाओ। मुझे ये 2 प्लेट पे इतना बड़ा बड़ा माउंटेन ऑफ राइस बना के दो तो मैं खा लूंगी। आई लव राइस। Okay, I'm suddenly feeling very bad for you. I just suddenly started feeling very bad for myself. But no, but look at the way you look. I think it's all